गधा आंखें फाड़कर रोते हुए। अरे मेरी किस्मत, सारी घास गायब। कौन है वो खलनायक जिसने मेरा नाश्ता, दोपहर का खाना और रात की बिस्तर सब चुरा लिया। मैं तो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ता, किसी से झगड़ा नहीं करता, फिर भी ये अन्याय क्यों? कल तो मैंने देखा एक घास का पत्ता रो रहा था, मुझे बचाओ। और आज वो भी नहीं। अब मैं किससे कहूँ, किसे पकड़ूं? शायद मैं जन्मा ही ठगे जाने के लिए। हंसते हुए अब तो लगता है मुझे दुकान खोलनी पड़ेगी, घास रहित गधे की चाय की टपरी। लोमड़ी मुस्कराते हुए। ही, आज फिर गधे की घास पार्टी। मैं हूँ लोमड़ी, जंगल की मास्टर चोर। घास चोरी करना मेरा शौक है। और मैं बाघ को भी बुलाती हूँ, बाघ भाई आज घास पार्टी है, चलो ना। वो गधा इतना भोला है कि एक दिन मैंने उसके सामने ही घास खाई, वो सोच रहा था मैं सलाद खा रही हूँ। और बाघ बोला, भाई इस घास में तो स्वाद है। मैं बोली, भाई ये घास नहीं, गधे का भविष्य है। कल सुबह उसका चेहरा सूखे बैंगन जैसा होगा, लंबा मुंह, आंसू भरी आंखें और कान फड़फड़ाते हुए। ही, बाघ गरजते हुए। गर मैं जंगल का राजा हूँ, पर रात में मैं घास चोर बन जाता हूँ। गधे की घास मुझे मीठी लगती है, जैसे नरम पुआ। लोमड़ी कहती है, राजा जी आप घास क्यों खाते हैं? मैं कहता हूँ क्योंकि इसमें गधे के दुख का स्वाद मिला है। जब वो रोता है, कोई मेरी घास खा गया। मैं हंसकर कहता हूँ, हारे मैंने खाई। क्या करेगा? पर इस बार मैंने उसकी आंखों में अजीब सी आग देखी। लगता है अब वो गधा पहले वाला नहीं रहेगा। हाथी गंभीर स्वर में। गधा भाई तेरा नाम सुनते ही मुझे नींद आने लगती है। हर दिन तू शिकायत करता है, एक दिन तो बोला मेरी परछाई चोरी हो गई। मैं बोला थोड़ा काम करना सीख, चौकसी रख। सिर्फ कान हिलाकर घास खाने से कुछ नहीं होगा। मैं हाथी हूँ, मेरी याददाश्त अच्छी है, पर तेरी बातों से मेरा दिमाग भी हैंग हो जाता है। तू कहता है घास चोरी हो गई, फिर कहता है बाघ हंस रहा है, हे भगवान। क्यों न तू बाघ पर केस कर दे, जंगल अदालत बनाम बाघ चोर। हंसते हुए चल, अब मेरे कान भी थक गए तेरी रोने की आवाज से। भालू खिलखिलाते हुए। अरे गधे तू इतना बेवकूफ है कि अपनी परछाई से डर जाता है। घास गायब हुई। शायद किसी ने नहीं खाई, तूने खुद नींद में चबा ली होगी। हंसते हुए एक दिन देखा तू घास में पड़ा चिल्ला रहा था, चोर पकड़ो। और खुद अपना कान काट रहा था। तेरे जैसे को देखकर तो पंछी भी हंसते हैं, ही। फिर भी अच्छा है तू रोता है, तेरी आवाज से मेरी नींद बहुत अच्छी आती है। टुनटुनी चिड़िया धीरे से। गधा भाई अब रोना बंद कर और अक्ल चालू कर। ऐसा कर, कल अपनी जमीन पर मछली के कांटे बिखेर दे और ऊपर से घास डाल दे। जो भी चोरी करेगा उसका मुंह जल जाएगा, सूज जाएगा। और तू पेड़ के पीछे छुपकर हंसता रहना, कांटे का ड्रामा देखना मजेदार होगा। आंख मारते हुए याद रख, भलाई अच्छी चीज है, पर बुरे को सबक सिखाना और भी बेहतर है। मछली मुस्कुराते हुए। गधा भाई नदी से कुछ तेज पंख ले ले। वो पंख तलवार जैसे धारदार हैं, अगर लोमड़ी ने काटा तो समझेगी घास में बम है। बस शांति से बोलना, इस घास के साथ फ्री मसाज सर्विस है। और जब वो चबाना शुरू करें तो नदी में छलांग लगा देना, मैं नीचे से बोलूंगी, चोरों अब ठंडक का मजा लो। लोमड़ी चीखते हुए। आ, मेरे मुंह में कांटा।
मेरे दांत गए। ये कैसी घास थी रे। बाघ दहाड़ते हुए। दर मेरे मुंह में आग लगी है। किसने ये जादू किया। भागते हुए पानी। पानी। नदी ही अब हमारा अस्पताल है। गधा हंसते हंसते लोटपोट। हाँ हाँ हाँ। लोमड़ी अब बिना दांत की। बाघ अब पट्टियों में लिपटा। जो मेरी घास चुराते थे, आज उन्होंने सबक पा लिया। अब वो घास देखकर कहते हैं, नहीं भाई, मैं डाइट पर हूं। टुनटुनी, तू जंगल की अक्ल की रानी है। अब तेरा नाम है डॉक्टर टुनटुनी ऑफ थॉर्न्स। दोस्तों, याद रखो, अच्छे को चाहे जितना धोखा दो, एक दिन वो ऐसा सबक देता है कि हंसी भी आती है और आंसू भी। मैं गधा होकर भी साबित कर दिया कि अक्ल किसी की जागीर नहीं। और हाँ, घास खाने से पहले देख लेना, नीचे कांटे तो नहीं। हंसी की गूंज, टुनटुनी और मछली ताली बजाते हैं। अंतिम गीत। अब न गधा है मूर्ख न हारा। लोमड़ी बाघ ने सबक सीखा प्यारा। हंसी और अक्ल के इस मेल से बुरा जो करे बचे न खेल से।